सो ये है मेरे एप्पल एयरपॉड्स थर्ड जनरेशन, जो कि बिल्कुल कचड़ा हो गया है, डस्टबिन में फेंकने लायक। 15 महीने में से मैंने इसको मुश्किल से 10 या 12 दिन भी यूज नहीं किया होगा, वो भी सिर्फ ट्रैवलिंग में। उसके बाद भी ये कनेक्ट होना बंद हो गया। मैंने इसको रीसेट करके भी देख लिया, ये नहीं चल रहा है। सो मैं DLF मॉल पहुंच गया हूँ अपनी स्कूटी पार्क करके, पैसे बर्बाद करके। थोड़ा लग्जरी सेक्शन घूमने का ढूंढते फिरते हमें मिला सर्विस सेंटर। सर्विस सेंटर में मेरा नंबर 70 में था, मतलब डेली बहुत सारे एप्पल प्रोडक्ट्स खराब होते हैं। सो सर्विस सेंटर में उसने मुझे बोला कि 1000 रुपये टेस्टिंग चार्जेस लगेगा। तो मैंने उसको बोला भाई साहब बेसिक चेक तो कर लो, ब्लूटूथ कनेक्ट क्यों नहीं हो रहा है। सो उन्होंने बोला ठीक है चलो चेक करते हैं। रिक्वेस्ट करने के बाद उन्होंने चेक करके 15-20 मिनट बाद बोला सर आपने कितने के लिए थे। मैंने बोला US से मंगवाए थे 14,000 के आसपास के। तो बोलता सर एक एयरपोर्ट को सही करने की कीमत 11,000 रुपीज़ है, और हमने चेक कर लिया इसकी दोनों एयरपोर्ट्स खराब है। तो 22,000 रुपीज़ प्लस 1,000 रुपीज़ हमारे, तो 23,000 कुल मिला के पैसा बर्बाद हो गया। एप्पल घटिया प्रोडक्ट है, कभी नहीं खरीदूंगा भाई। 2,000 रुपये का एयरपोर्ट इससे ज़्यादा चलता है।